ह्यूमंस ने बोला केक बंद करो, आज बनेगा नॉर्मल ह्यूमन पिज्जा। ये चीज तो भग गई, आज चीज खत्म। ह्यूमंस, तुम लोग चीज के एक्सपर्ट्स हो। ब्रेन चीज, मेल्टेड कैंडल्स, पिज्जा या तो टेस्टी होगा या मुझे खा जाएगा। पिज्जा क्यों मूव कर रहा है? मैं वेजिटेरियन हूं। नेक्स्ट एपिसोड, डिलीवरी करूं या भग जाऊं?